Hello everyone, I warmly welcome all of you to the next session of Traffic Engineering. So firstly, we will have a quick review on Unit 2 that we have been studied in the last lecture. These are the points. Name of the Unit 2 is Traffic Studies for 12 marks. The first point was Traffic Studies, the process through which study and analysis of data is being needed for the transportation system is called as traffic studies, which includes identifying the problem, defining the problem, data collection and analysis. Further, we've seen it is a study to identify the problem, current situation and provide solution regarding the situation after systematic analysis. Okay, in the traffic survey, traffic data is collected, that is called as a census. This was a question in quiz also. The traffic data collected is called as. So it is called as again census. Next, we have been seen types of traffic studies. In that, we are having these different types: traffic volume study, speed study, origin and destination study of traffic flow characteristics, traffic capacity study, and parking study. Right. So one by one, we will see in detail. Last was the accidental studies. Before starting each method or type, we have been seeing purpose, why we have to study regarding traffic flow. First of all, to decide the geometric design, features and traffic control for safe and efficient traffic movements. Secondary, to find out number of vehicles crossing a section of road per unit time at a selected period. The speed study is performed to know the actual speed of vehicles over a particular route. Origin and destination studies are done to plan the road networks and other facilities for vehicular traffic. Traffic capacity studies are performed to know the ability of a roadway so as to accommodate traffic volume, and to carry out the parking studies and evaluate the facilities and find out the solution for parking spaces. Further, we studied which information is required for traffic studies. In that, first you should know about the road users, consist of survey of parking, pedestrian, origin and destination, driver's attitude and capabilities. So here you should know first of all road user characteristics. Secondary, you should know in detail road characteristics, right? Then survey of urban and rural roads, kaun se type ka road hai, uski cost kya hai, intersection points kaun se hai us road ke along, and traffic regulation system kya implement ki hai. Further, vehicle consists of survey of flow, speed, spacing, पार्किंग साइज, वेट एंड पॉपुलेशन. कौन से टाइप के व्हीकल्स फ्लो होते हैं, क्या स्पीड रहेगी, पार्किंग साइज है या नहीं, क्या वेट रहेगा, कितना वेट पर डे उस रोड के ऊपर से गुजरेगा, एक्सेट्रा. ट्रैफिक सर्वे रिलेटेड टू एक्सीडेंट, क्या एक्सीडेंटल सिचुएशंस है. देन ट्रैफिक सर्वे रिलेटेड टू एनवायरमेंटल इंक्लूड सर्वे ऑफ द लैंड यूज एंड पब्लिक यूटिलिटीज. So all these basic data you should know. यहाँ पे हम लोग last lecture में stop किए थे. आज के session में हम लोग start करेंगे which are the types of traffic studies. So first is traffic volume study. What is traffic volume study? When the survey of number of vehicles and pedestrians crossing a section of a road per unit time is performed during any selected interval or period, then it is termed as traffic volume study. Again, I will repeat, it is a survey of number of vehicles and pedestrians. Number of vehicles matlab kitne vehicles wahan se guzar rahe hai, pedestrians log kitne guzar rahe hai paidal. Then at a section, abhi ye traffic volume study kahan hota hai, most of at a section of road per unit time at specific time. It may be a peak hour, it may be a non-peak hour. Peak hour matlab
जब मैक्सिमम ट्रैफिक फ्लो होता है। अगर आप लोग अपने कॉलेज के पास का सिग्नल का लोकेशन इमेजिन करोगे तो वहां पे मैक्सिमम ट्रैफिक फ्लो कब हो जाता है? 11 बजे से 2 बजे तक, क्योंकि 11 बजे क्या होता है, हेवी जो ट्रक्स व्हीकल्स होते हैं उन्हें अलाउ किया जाता है, जिससे अगेन ट्रैफिक वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है। वैसे देखा जाएगा अगर जलना रोड पे आप कंसिडर करोगे तो इट विल बी कंसिडर एज ए 9 AM to 11 or 12 AM तक। ये होता है पीक टाइम, जहाँ पे मैक्सिमम व्हीकल्स उस रोड के ऊपर से गुजरते हैं। अभी पीक टाइम क्यों होता है? क्योंकि मोस्टली मॉर्निंग्स में आपके कॉलेजेस स्टार्ट होते हैं, कॉलेजेस का टाइम्स होता है, आपके जो फर्म्स होते हैं, ऑफिसेस होते हैं, जो भी वर्किंग कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, इनका खुलने का टाइम होता है, इसलिए ये टाइम इज कॉल्ड एज पीक आवर टाइम। सो डेफिनेशन आ गई आपको समझ में? इट इज अ सर्वे ऑफ व्हीकल्स एंड पेडेस्ट्रियंस क्रॉसिंग अ सेक्शन ऑफ अ रोड पर यूनिट टाइम परफॉर्म ड्यूरिंग एनी सिलेक्टेड इंटरवल और पीरियड, इट इज कॉल्ड एज ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी। एग्जामिनेशन में इसके ऊपर डिफाइन करने के लिए क्वेश्चन कंपल्सरी आता है, ठीक है? जैसे कि हम लोग अगर इमेजिन करते हैं कि दिस इज योर इंटरसेक्शन पॉइंट। इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होता है? एक ऐसी जगह जहाँ पे मोर देन टू रोड्स इंटरसेक्ट होते हैं, मिलते हैं। सो दिस वन इज 1, 2, 3 and 4, ठीक है? दिस इज एन आइडियल सिचुएशन ऑफ एन इंटरसेक्शन। तो अब हम लोग ये सर्वे करेंगे कैसे? ऐसा एक इंटरसेक्शन पॉइंट चूज करेंगे और वहां पे आप ये जो कॉर्नर्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, जैसे ये 38 हो गया, यहाँ पे 45 है, यहाँ पे ये कुछ तो भी घर है और यहाँ पे पेड़ वगैरह है, तो इन कॉर्नर्स के ऊपर हम लोग टीम्स में लोग खड़े करेंगे और इन व्हीकल्स को मेजर करेंगे, ठीक है? अब मैं एक आपको चीज बताना चाहूंगी, ये डायग्राम में ये लाइन्स किस चीज के लिए होती है? दिस इज अ स्टॉप लाइन। इस लाइन की ये एज तक व्हीकल ने आके रुक जाना है, इसके आगे नहीं बढ़ना है। इसके अगर बढ़ेगा तो वो क्या हो जाएगा, आपका एक्सीडेंट क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि कैसे, दो साइड के सिग्नल स्टॉप किए रहेंगे, दो साइड के सिग्नल ऑन रहेंगे। सो दिस इज योर स्टॉप लाइन एंड दिस डॉटेड लाइन इज सेंटर लाइन ऑफ अ रोड, ठीक है? अब आप टेबल में देख सकते हैं कि दिस इज योर टेबुलर फॉर्म, अ बेसिक टेबुलर फॉर्म, कि जब हम लोगों ने मैन्युअली लोग खड़े करके व्हीकल्स को काउंट किया था, उसका समरी शीट हम लोग ऐसा बनाएंगे जिसमें क्या रहेगा, टाइप ऑफ व्हीकल, काउंट पर आवर। जैसे टू व्हीलर्स है तो कितने गए, 100 टू व्हीलर्स गए, थ्री व्हीलर्स 75, फोर व्हीलर्स 150, बसेस 40, ट्रक्स और कंटेनर्स 25 एंड पर्सन, सो हियर पर्सन इट मे बी अ पेडेस्ट्रियन, सो देयर आर 150। दिस इज योर ट्रैफिक वॉल्यूम, दिस मच इज योर ट्रैफिक वॉल्यूम एट सच इंटरसेक्शन, ठीक है? अब इसका पर्पज क्या है, क्यों ट्रैफिक का वॉल्यूम मेजर करना है? नो डाउट फॉर द स्टडीज ऑफ ट्रैफिक स्टडीज और इट इज अ पार्ट ऑफ ट्रैफिक स्टडीज, बट स्टिल इफ यू कैन गो पॉइंट वाइज, सो फर्स्ट ऑफ ऑल टू मेक द एनालिसिस ऑफ ट्रैफिक पैटर्न ट्रेंड्स। ट्रैफिक पैटर्न ट्रेंड्स मतलब किस तरीके का फ्लो है, हेवी फ्लो है, मीडियम फ्लो है, उस फ्लो की वजह से कैसे नेटवर्क जनरेट हो रहे हैं, एक्सेट्रा। सेकेंड, यूज्ड इन प्लानिंग ऑफ ट्रैफिक कंट्रोल एंड ऑपरेशन ऑफ एग्जिस्टिंग रोड्स, राइट? अगर आप इमेजिन करते हो इस इमेज में ये सिग्नल्स वगैरह कुछ भी नहीं है तो क्या हो जाएगा, व्हीकल्स जाम हो जाएंगे। फर्स्ट इमेज में भी आप देख सकते हो व्हीकल्स कैसी आ रही है, इन अ क्यू। अगर ये प्रॉपरली मैनेज्ड नहीं रहेगा तो क्या होगा, ट्रैफिक आपका जाम हो जाएगा, स्मूथ कंडक्शन आपका ट्रैफिक का नहीं होगा, अगेन आपकी ट्रैवलिंग की जो टाइम रहता है वो बढ़ जाएगा, एक्सेट्रा प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे। फॉर दैट पर्पज व्हाट यू नीड, अ प्रॉपर ट्रैफिक कंट्रोल एंड ऑपरेशन सिस्टम। और ये किस चीज से होती है, रोड के मार्किंग्स के ऊपर से, रोड के साइड्स में सिग्नल्स प्रोवाइड करने के वजह से, या फिर अगर ये सिग्नल्स नहीं है, समझो लाइट नहीं है या वहां पे सोलर पैनल्स नहीं प्रोवाइड किए हैं, फिर ये ट्रैफिक फ्लो कैसे मैनेज होता है, मैन्युअली। आप लोगों ने देखा होगा इंटरसेक्शन पॉइंट के ऊपर एक हवालदार खड़ा रहता है, ट्रैफिक हवालदार, वो ट्रैफिक फ्लो को मैनेज करता है बाय गिविंग अ हैंड साइन, राइट? सो फॉर दिस प्लानिंग ऑफ ट्रैफिक कंट्रोल एंड ऑपरेशन यू नीड दिस ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी डेटा। अगेन नेक्स्ट पर्पज इज इन प्लानिंग एंड डिजाइनिंग द न्यू नेटवर्क ऑफ द रोड कनेक्टिविटी, राइट? अगेन न्यू क्या डेवलपमेंट हम लोग आसपास कर सकते हैं,
कौन से न्यू रोड्स फॉर्म कर सकते हैं, वो कनेक्टिविटी के लिए आपको बेसिक डेटा आपके पास होना जरूरी है. नेक्स्ट टू एलैबोरेट द आइडिया ऑफ रिलेटिव इम्पोर्टेंस ऑफ रोड्स. इम्पोर्टेंस समझ में आएगी रोड की कि बाबा उसके रोड के ऊपर से 100 व्हीकल गुजर रहे, डे बाय डे इट इज इंक्रीजिंग. सो और इफ इट इज नॉट, लाइकवाइज यू विल गेट द इम्पोर्टेंस, इज दैट रोड इज इम्पोर्टेंट टू गेट डेवलप्ड और नॉट. देन टू मेक द डिजाइन ऑफ इंटरसेक्शन, जैसे मैंने कहा था इंटरसेक्शन पॉइंट पे हम लोग स्टैचू खड़ा करते हैं या फिर एक सर्कुलर मैनर में या ट्रायंगुलर शेप पे स्ट्रक्चर बिल्ड करते हैं, जिससे कि क्या होता है नंबर ऑफ रोड्स की जो कनेक्टिविटी इंटरसेक्शन पॉइंट पे आती है उसको प्रॉपरली रेगुलेट कर सके, मैनेज कर सके. ठीक है. नेक्स्ट, इट इज यूजफुल टू डिजाइन द पेवमेंट विद रिस्पेक्ट टू ज्योमेट्रिक डिजाइन ऑफ द रोडवे. अगेन पेवमेंट के डिजाइन के लिए कौन से टाइप का पेवमेंट आप सजेस्ट करते हो, उसके लिए भी आपका ये ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी डेटा होना जरूरी है. मोस्ट यूजफुल इन प्लानिंग ऑफ साइडवॉक्स, क्रॉसवॉक्स, सबवेज एंड पेडेस्ट्रियन सिग्नल्स. ठीक है. मोस्टली यूजफुल किस लिए रहेगा, प्लानिंग ऑफ साइडवॉक्स. साइडवॉक्स मतलब जो फुटपाथ रहती है रोड के साइड में प्रोवाइड की जाती है, तो वो सबसे ज्यादा डिपेंड किस पे करेगी, ट्रैफिक वॉल्यूम के ऊपर. क्यों? क्योंकि अगर ट्रैफिक वॉल्यूम ज्यादा रहेगा तो वैसी सिचुएशन में आप उसको प्रोवाइड नहीं कर सकते, या करना भी है तो कितने डिस्टेंस पे करना है, कितने विड्थ का करना है, वो डिपेंड करेगा आपके कैरेज वे के विड्थ के ऊपर एंड ट्रैफिक फ्लो के ऊपर. फ्लो कम ज्यादा है तो आप लोग उसको थोड़ा फार अपार डिस्टेंस के ऊपर, शोल्डर पोर्शन के ऊपर आप प्रोवाइड कर सकते हैं. क्रॉसवॉक्स, क्रॉसवॉक्स क्या होते हैं, आपने सिद्धार्थ गार्डन के पास देखा होगा जो ऊपर से जाता है रोड के ऊपर से, जैसे कि फ्लाईओवर ब्रिज कैसा रहता है वैसा ये सिर्फ वॉकवे रहता है. लोग एक साइड से स्टेप्स के जरिए ऊपर चढ़ते हैं, रोड को क्रॉस करते हैं इन अ वॉकवे एंड दूसरी साइड पे वो उतर जाते हैं. दैट इज अ क्रॉस वॉकवे, विच इज एन एलिवेटेड वॉकवे प्रोवाइडेड ऑन अ रोड. अब उसमें भी दिक्कत क्या आएगी, क्यों चाहिए फिर आपको ये ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी, क्योंकि जो आपके व्हीकल्स है उनकी हाइट वैरी होती रहेगी, इसलिए आपको कौन से मैक्सिमम, कितनी मैक्सिमम हाइट का आप अलाउ कर रहे हो उसके ऊपर सेफ डिस्टेंस छोड़ के उसको आपको प्लान करना पड़ेगा, डिजाइन करना पड़ेगा. नेक्स्ट आता है सबवेज. सबवेज मतलब मोस्टली सबवेज जो है वो रहेंगे आपके पुणे में, हैदराबाद में, बॉम्बे में, मतलब मेट्रोपोलिटन सिटीज में. सबवेज मतलब रोड के नीचे से अंडरपास देना, राइट. जैसे आप लोगों ने जो आपका दरगाह के पास ट्रैक है, रेलवे ट्रैक, उसके नीचे से अब उन्होंने सबवे बनाया है आने जाने के लिए, राइट. जैन इंटरनेशनल स्कूल के अपोजिट साइड में, दैट इज योर सबवे, अ वे विच इज प्रोवाइडेड बिलो योर रोडवे टू पास फ्रॉम वन साइड टू अदर साइड. एंड नेक्स्ट आता है पेडेस्ट्रियन सिग्नल्स. ओके, मूवीज में आप लोगों ने देखा होगा कि सिर्फ जब सब तरफ से सिग्नल्स रुक जाते हैं या रेड रहता है सबके लिए, तब पेडेस्ट्रियन एक वॉक करने वाला इंसान ग्रीन तरीके का हो जाता है. उसका मीनिंग होता है कि अब पैदल चलने वाले लोग क्रॉस सेक्शन पर, इंटरसेक्शन पर क्रॉस कर सकते हैं फ्रॉम वन लेन टू अनदर लेन. सो फॉर प्रोविजन ऑफ ऑल दिस थिंग्स यू नीड ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी डेटा. नेक्स्ट वॉज टू डिटरमाइन रोडवे कैपेसिटी, रोड की कैपेसिटी कितनी है. एंड लास्ट वॉज यूजफुल इन प्लानिंग सिग्नल टाइमिंग, इट्स रेगुलेशन, चैनलाइजेशन एंड एनी अदर कंट्रोल सिस्टम. ठीक है, सिग्नल का टाइम डिसाइड करने के लिए भी आपको वॉल्यूम पता होना जरूरी है. समझो अगर आपके एट अ टाइम 100 से ज्यादा व्हीकल्स रुक रहे हैं, सो यू शुड हैव टू इंक्रीज योर टाइम और डिक्रीज योर सिग्नल टाइम. सिग्नल के ऊपर एक 60 सेकेंड या 30 सेकेंड की घड़ी लगी हुई रहती है, उसको हम लोग मैन्युअली या प्रोग्रामिंग के जरिए उसका टाइम हम लोग सेट करते हैं, कम ज्यादा करते हैं. ठीक है. नेक्स्ट आता है रेगुलेशन, चैनलाइजेशन. चैनलाइजेशन मतलब क्या फर्दर ट्रैफिक को डिवाइड करने की जरूरत है या नहीं, दैट इज कॉल्ड एज चैनलाइजेशन, जो कि आईटी पार्क्स में आप लोगों ने देखा होगा. जो आपके सेंट्रल आइसलैंड होते हैं, अगेन उसको लग के एक ट्रायंगुलर पोर्शंस आते हैं जो फ्लो को अगेन चैनलाइज करते हैं. ठीक है, नथिंग बट अ डिवाइडर, अ शॉर्ट डिवाइडर विच चैनलाइज. जैसे लेफ्ट जाने वाले हैं तो वो लेफ्ट साइड में होते जाएंगे और जो सीधे जाने वाले हैं वो सेंट्रल लाइन से आगे बढ़ते हुए चलेंगे. एंड एनी अदर कंट्रोल सिस्टम, और कोई अगर कंट्रोल सिस्टम प्रोवाइड करनी है, जैसे कि हम लोग डिस्प्लेज लगाते हैं या सेंसर्स लगाते हैं, या आप लोगों ने इंग्लिश मूवीज में देखा होगा बीच से वो रॉड आ जाते हैं स्टॉप लाइन के पास, राइट. सो ऐसी कोई और सिस्टम इम्प्लीमेंट करनी है या नहीं, इसके लिए आपको ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी डेटा होना जरूरी है. ठीक है.
नेक्स्टली हम लोग देखेंगे मेथड्स ऑफ कलेक्शन ऑफ ट्रैफिक वॉल्यूम काउंट डेटा। अब ये ट्रैफिक वॉल्यूम हम लोग किस तरीके से करेंगे, ठीक है। एज देयर इज अ इंक्रीज इन ट्रैफिक वॉल्यूम डे बाय डे एंड हेंस देयर आर वेरिएशंस इन ट्रैफिक फ्लो फ्रॉम टाइम टू टाइम, द ट्रैफिक फ्लो वेरीज एज अवरली ट्रैफिक वॉल्यूम, पीक अवरली वॉल्यूम एंड डेली ट्रैफिक वॉल्यूम, ठीक है। अब ये वॉल्यूम कैसे वेरी हो रहा है डे बाय डे, अवरली के हिसाब से, पीक अवरली के हिसाब से। अवरली मतलब डेली, जो आपके 24 आवर्स में की कोई भी आवर आप अगर कंपेयर करेंगे तो एक आधे आवर में व्हीकल काउंट ज्यादा रहेगा, एक आधे आवर में व्हीकल काउंट कम रहेगा। पीक अवरली मतलब जो मॉर्निंग या इवनिंग स्पैन रहता है, स्पेसिफिकली स्पेसिफिकली पीक आवर जो होता है मॉर्निंग का 9 to 11 काउंट किया जाता है एंड इवनिंग का 4 to 7। सो लाइकवाइज पीक आवरली मे बी इट ऑल्सो गेट वेरी एंड डेली ट्रैफिक वॉल्यूम। So depending upon on these two values, the average value of the volume of count or data count of vehicles may get vary. So for calculating that, we are having a method, manual count method, automatic counters or recorders, and moving car method. By these three methods, you can get the appropriate traffic volume count data. So first method we will start. मैनुअल काउंट मेथड, ठीक है। मैनुअल का मतलब क्या होता है, फिजिकली वो काम करना, मैनुअली कोई भी एक काम करना, राइट। तो इसमें हमें क्या करना है, ट्रैफिक को काउंट करना है मैनुअली। ट्रैफिक वॉल्यूम ऑफ वेरियस टाइप्स ऑफ व्हीकल्स आर कैरिड आउट मैनुअली विच इंक्लूड्स फील्ड रिकॉर्डिंग ऑफ डेटा इन अ प्रिस्क्राइब्ड रिकॉर्ड शीट, ठीक है। जैसे मैंने आपको टेबल बताया था, उस प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में हम लोग इंटरसेक्शन पॉइंट्स के ऊपर ग्रुप्स में स्टूडेंट्स को, पीपल्स को खड़े करके पीक आवर के दौरान हम लोग व्हीकल्स काउंट करेंगे वन बाय वन। सो दैट इज योर मैनुअल काउंट मेथड। द एडवांटेज ऑफ दिस मेथड इज दैट इट इज पॉसिबल टू कलेक्ट द डेटा लाइक व्हीकल क्लासिफिकेशन, किस किस तरीके के व्हीकल्स जाते हैं, एग्जैक्ट क्लासिफिकेशन यू विल गेट और एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ ईच क्लासिफिकेशन यू विल गेट, लाइक टू व्हीलर्स कितने, टू व्हीलर्स में भी मोपेड कितने हैं, बाइक्स कितने हैं। इंडिविजुअली काउंट करने के बाद आपको ये इसका प्रिस्क्राइब्ड वैल्यू मिलेगा। टर्निंग मोमेंट, कौन से डायरेक्शन में कितने व्हीकल्स गए, राइट, एंड एग्जैक्ट काउंट। बट द ड्रॉबैक ऑफ मेथड इज दैट इट इज नॉट पॉसिबल टू ऑब्टेन द मैनुअल काउंट फॉर ऑल 24 आवर्स ऑफ द डे एंड ऑल द डेज ऑफ द ईयर, राइट। जैसे कि बारिश अगर है तो तब आप वो सीजन में नहीं कर सकते, प्लस आप रात में खड़े रह के नहीं कर सकते। सिर्फ कुछ स्पैन में आप लोग इजीली ये जो काउंट रहेगा वो कर पाओगे। सो इट इज परफॉर्म फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ पीक आवर्स, शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ पीक आवर्स स्पेसिफिकली इन द मॉर्निंग और इन द इवनिंग। ऑल्सो इट इज परफॉर्म ड्यूरिंग द नॉन पीक आवर्स एंड अकॉर्डिंगली एवरेज ऑफ ट्रैफिक वॉल्यूम इज कैलकुलेटेड। सो अब इसका सोल्यूशन क्या है कि जब हम लोग कंटिन्यू, अब कोई एक बंदा है जैसे आपको ही खड़ा कर दिया, बोला कि आप ये इंटरसेक्शन पे खड़े रहके पूरे दिन भर व्हीकल काउंट करेंगे, तो आपसे होगा क्या, आपसे क्या, मुझसे भी नहीं होगा, किसी से नहीं होगा, क्योंकि हमारी एक मैक्सिमम खड़े रहने की कैपेसिटी रहती है 1 hour 2 hour हार्डली, ठीक है। अब तो बिल्कुल भी नहीं रही उतनी। तो ये लिमिटेशंस की वजह से हम लोगों ने सॉल्यूशन क्या निकाला कि इट इज परफॉर्म्ड फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन, एक छोटे से स्पैन के लिए, एक घंटे के लिए, डेढ़ घंटे के लिए। कब, पीक आवर्स में। पीक आवर्स मतलब एक तो मॉर्निंग पीक आवर ले लो या इवनिंग पीक आवर ले लो, ये दोनों टाइम पे एक एक घंटा, जैसे सुबह 9 to 10 एंड शाम में 5 to 6। नेक्स्ट अगेन प्लस विच यू हैव टू एड इट नॉन पीक आवर्स। नॉन पीक आवर्स कौन से हो गए, 11 से लेके 4 बजे तक, 7 टू लेके अगेन नाइट में भी या अर्ली मॉर्निंग तक, ठीक है। तो वो हो गया नॉन पीक। अब नॉन पीक में भी 1 hour ले लो, जैसे दोपहर में आप लोगों ने 1 to 2 ले लिया, शाम में 9 to 10 या 10 to 11 ले लो, सॉरी, या कभी आप शाम में 7 to 8 ले लो। सो दैट वॉज कॉल्ड एज योर नॉन पीक आवर्स। अब इन दोनों रीडिंग्स का आपको क्या निकालना है, फिर एवरेज, एंड दैट विल बी कंसिडर्ड एज अ मैनुअल काउंट मेथड डेटा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अब इसके लिए क्या फॉर्मेट है, फील्ड शीट फॉर मैनुअल ट्रैफिक वॉल्यूम काउंट। सो इसके ऊपर पहले हम लोग समरी लिखेंगे और नीचे उसका फॉर्मेट रहेगा। समरी में आपको क्या चाहिए, जैसे एक बुक के ऊपर उसका पब्लिकेशन वगैरह सब लिखा रहता है, सो वी विल डिफाइन ओवर द डेट ऑफ ट्रैफिक काउंट, कब आपने ये ट्रैफिक काउंट लिया है,
रोड क्लासिफिकेशन कौन सा टाइप का रोड है, उसका लोकेशन क्या है एग्जैक्ट लोकेशन, नेम ऑफ द अप्रोचेस कहाँ कहाँ से अप्रोच हो रहा है एट इंटरसेक्शन, किलोमीटर्स कितना किलोमीटर्स का रहेगा, आवर स्टार्टिंग एंड आवर एंडिंग कौन से टाइम को स्टार्ट किया कौन से टाइम को एंड किया, डिस्ट्रिक्ट क्या है और स्टेट क्या है. दिस इज अ फर्स्ट एलैबोरेशन. दिस इज योर सेकेंड एलैबोरेशन दैट विल गिव यू द डिटेल काउंट. तो जिसमें क्या रहेगा टाइप ऑफ व्हीकल और कैटेगरी, जिसमें आपके रहेंगे बसेस, ट्रक्स, कार्स, जीप्स, वैन्स, थ्री व्हीलर्स, मोटरसाइकिल्स, बाइसिकल्स, एनिमल ड्रिवन व्हीकल्स जैसे कि बुलॉक कार्ट वगैरह वगैरह एक्सेट्रा. अब इसमें आपको काउंट करना है इंटरसेक्शन पॉइंट पे लेफ्ट टर्निंग, स्ट्रेट गोइंग एंड राइट टर्निंग, और इसका लेना है ग्रैंड टोटल. लेफ्ट टर्निंग में क्या रहेगा एन्यूमरेशन, व्हाट फर्स्ट कॉलम इज शोइंग एन्यूमरेशन. एन्यूमरेशन मतलब अभी हर बार अपन 1, 2, 3, 4 ऐसा नहीं कर सकते, उससे क्या होता है कभी कभी हम लोग एक काउंट भूल जाते हैं कि यार कितना काउंट हुआ. सो आपको जस्ट एक व्हीकल गया एक खड़ी लाइन मारनी है, दूसरा व्हीकल गया दूसरी खड़ी लाइन मारनी है, ऐसे आपको क्या करते जाने सिर्फ वर्टिकल लाइंस प्लॉट करते जाना. सो यहाँ पे आपका अगर काउंट खत्म हो जाता है वर्टिकल लाइंस का तो इसको आप लोग काउंट करके यहाँ पे टोटल उसका लिख सकते. दिस इज एन इजीएस्ट मेथड, क्योंकि कैसा उसके लिए आपको नीचे नोटबुक में क्या लिख रहे हो उसकी भी जरूरत नहीं है, जस्ट यू नीड टू गिव एन स्ट्रेट लाइन वेन एवर द व्हीकल गोज. आप लोगों ने देखा होगा मॉल्स में भी उनके पास एक छोटी सी इक्विपमेंट होता है जिससे कि जितने भी पर्सन एंट्री करते हैं तो वो उसको प्रेस करते जाते हैं और जिसमें ऑटोमेटिकली नंबर काउंट होते जाता है या नंबर इंक्रीज हो जाता है. तो वैसा भी आप एक छोटा सा मेजरिंग इक्विपमेंट यूज कर सकते हैं या फिर सिर्फ ऑब्जर्व करके आपके नोटबुक में एक वर्टिकल लाइन आप प्लेस कर सकते. एंड एट लास्ट आफ्टर कंप्लीशन ऑफ योर काउंटिंग यू कैन काउंट दीज लाइन्स एंड प्लेस दैट वैल्यू इन अ टोटल वैल्यू. सो लाइकवाइज एन्यूमरेशन इज नथिंग बट अ रीडिंग ऑफ इंडिविजुअल व्हीकल एंड मार्किंग ऑन अ नोटबुक इन अ फॉर्म ऑफ वर्टिकल लाइन. एंड एट लास्ट टोटल काउंट ऑफ इज द वर्टिकल लाइन काउंट विल बी शोन इन अ टोटल. इसके जरिए आपको ये पूरा परफॉर्म करना होता है. जैसे कि आपका है ये MIT कॉलेज के पास का इंटरसेक्शनल पॉइंट, राइट. वही है यहाँ पे सिग्नल रहता है, यहाँ से रोड का है, यहाँ पे पूरा आपका MIT कैंपस है, यहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल, SBI ATM वगैरह सब है. यहाँ से ये पूरा यहाँ से जाता है रोड आपका टूवर्ड्स पैटर्न, यहाँ से रोड जाता है आपका टूवर्ड्स दरगाह चौक, ठीक है. दरगाह चौक बोलो देवलाई बोलो ये स्ट्रेट रोड है, राइट. सो ये हो गया राइट गोइंग, ये हो गया लेफ्ट गोइंग, ये हो गया स्ट्रेट गोइंग एट दिस इंटरसेक्शन, ठीक है. फर्दर इमेज में आपको डिटेल्स में मैं बताती हूँ हम लोग जो सर्वे करेंगे जब हम लोग परफॉर्म करेंगे या हमने लास्ट टाइम परफॉर्म किया था उस टाइम हम लोगों ने क्या किया था. ये इंटरसेक्शन को हम लोगों ने डिवाइड किया था चार कॉर्नर्स में. ये हो गया पहला कॉर्नर, ये हो गया दूसरा कॉर्नर, ये हो गया तीसरा और ये हो गया चौथा कॉर्नर. अब हर एक कॉर्नर पे डिफरेंट डायरेक्शन में जाने वाले व्हीकल्स रहेंगे, फिर हमने उन्हें डिस्ट्रीब्यूट किया. वो कैसे, अब कंसिडर कॉर्नर नंबर 1, ठीक है. ये है आपका कॉर्नर नंबर 1. अब ये 1 पे क्या क्या है, यहां से सातारा के अंदर से जो लोग आने वाले हैं वो मे बी लेफ्ट जा सकते हैं, मे बी स्ट्रेट जा सकते हैं, या मे बी अगेन दूसरी लेन में जाके राइट साइड मुड़ सकते हैं. जैसे आप कॉलेज से इधर से निकलते हो, यहां से आप सिग्नल क्रॉस करके राइट में जाते हो टूवर्ड्स देवलाई रोड स्ट्रेट, ठीक है. तो ये यहाँ पे फर्स्ट कॉर्नर के ऊपर कितने वेज हो गए, द फर्स्ट वन वॉज हियर, जो स्ट्रेट ट्रैफिक आ रही है आपकी मेन रोड के ऊपर से जो सीधा जाने वाली है, ना इधर मुड़ने वाली है ना इधर मुड़ने वाली. सो स्ट्रेट गोइंग ट्रैफिक दैट विल बी कॉल्ड एज 1. सेकेंड फ्रॉम दिस रोड टू गोइंग लेफ्ट, दिस लेफ्ट, ये लेफ्ट एरो समझ में आ रहा है आपको. फर्स्ट कौन सी है स्ट्रेट गोइंग व्हीकल्स, सेकेंड कौन सी है ये सातारा की तरफ से आने वाली और लेफ्ट में मुड़ने वाली सेकेंड, थर्ड कौन सी है सातारा से या कॉलेज से आने वाली और स्ट्रेट जाने वाली टूवर्ड्स रेलवे ट्रैक और एकनाथ नगर, दैट इज थर्ड. एंड फोर्थ कमिंग फ्रॉम दिस डायरेक्शन एंड गोइंग टूवर्ड्स द राइट, टर्निंग राइट टू देवलाई और टू द स्ट्रेट रोड ओवर हियर, राइट. दिस इज योर कॉर्नर नंबर 1. अगेन इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड फॉर कॉर्नर नंबर 2. यहाँ पर क्या है, अभी शोरूम है गाड़ी का, एक फोर व्हीलर कार का शोरूम है. अब यहाँ पे जो खड़े रहेंगे उनको क्या क्या दिखेंगे, स्ट्रेट आने वाले व्हीकल्स अगेन फ्रॉम दिस डायरेक्शन, राइट. ये डायरेक्शन से स्ट्रेट आने वाले स्ट्रेट जाने वाले, दैट वॉज फर्स्ट. सेकेंड क्या रहेगा, यहां से कोई इधर मुड़ने वाला,
टर्निंग टुवर्ड्स राइट। यहाँ पे खड़े रहकर इमेजिन करो, आप जब जब ये जो क्रॉस सेक्शन देख रहे हो तो क्रॉस सेक्शन के ऊपर खड़े रहो पॉइंटिंग टुवर्ड्स दिस डायरेक्शन एंड देन इमेजिन विच काइंड और फ्रॉम विच डायरेक्शन व्हीकल्स आर कमिंग। तो ये हो गया फर्स्ट का क्लियर। स्ट्रेट आने वाले सतारा से आकर लेफ्ट लेने वाले, सतारा से आकर स्ट्रेट जाने वाले और यहाँ से सतारा से आके आपके राइट जाने वाले। अब ये सिर्फ सातारा नहीं है, इधर क्या क्या है आपका, कॉलेज से भी है, कैंपस है, डिफरेंट फ्रेश कॉलेज से भी है। तो टोटल यहाँ से जितना भी फ्लो आएगा ट्रैफिक का, उसका ये हम लोगों ने क्या किया, कैटेगराइजेशन इन डिफरेंट डायरेक्शन। सेकेंड में हम लोगों ने क्या कर रहे हैं, यहाँ पे खड़े होके इमेजिन कर रहे हैं स्ट्रेट गोइंग व्हीकल, यहाँ से स्ट्रेट आके राइट में मुड़ने वाले व्हीकल, यहाँ से ये यू टर्न लेने वाले व्हीकल और यहाँ से लेफ्ट में जाने वाले टूवर्ड्स एकनाथ नगर। आ रहा है समझ में? देन थर्ड कॉर्नर कौन सा हो गया, यहाँ पे जो आपका रिक्शा स्टैंड है, रिक्शा स्टैंड के यहाँ पे आप खड़े रह के कौन से काउंट करेंगे, जो व्हीकल एकनाथ नगर की तरफ से आएंगे और यहाँ पर आकर लेफ्ट लेंगे और इधर जाएंगे स्ट्रेट। ठीक है, फर्स्ट हो गया। सेकंड कौन से आएंगे, यहाँ से एक आएंगे इधर जाएंगे राइट। थर्ड कौन सा आएगा अभी आपका, थर्ड वो हम लोग यहाँ पे सिर्फ दो ही काउंट रखेंगे। ठीक है, अब आप बोलोगे यहाँ से सीधा आने वाले, वो हम लोग नेक्स्ट कॉर्नर में कंसिडर करने वाले। आ रहा है समझ में? फर्स्ट दिस वॉज सेकेंड कॉर्नर, दिस वॉज थर्ड कॉर्नर, नाउ इट इज फोर्थ कॉर्नर। अब फोर्थ कॉर्नर में कौन से कंसिडर करेंगे, जो मैंने कहा था यहाँ से स्ट्रेट आने वाले हैं एकनाथ नगर की तरफ से सातारा रोड, सातारा की तरफ जाने वाले स्ट्रेट, उसको हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, वन, सॉरी हाँ उसको हम लोग वन कंसिडर करेंगे, थ्री कंसिडर करेंगे। यहाँ पे जो दिख रहा है थ्री कंसिडर किया है हमने, यहाँ पे फर्स्ट प्रायोरिटी किसको दी है, यहाँ से स्ट्रेट आकर यहाँ पर मुड़ने वाले, जैसे कि आप लोग ये साइड से आते हो समझो, सो यू विल बी कंसिडर एट प्रायोरिटी वन एट कॉर्नर फोर। सो स्ट्रेट आकर लेफ्ट में मुड़ने वाले वन, स्ट्रेट आकर राइट में मुड़ने वाले टू, और ये रोड से सीधे यहाँ पे ज्वाइन होने वाले हो गए थ्री। ठीक है, सो लाइक वाइज वी विल कैलकुलेट ईच एंड एवरी फ्लो ऑफ द व्हीकल जितने भी डायरेक्शन है। अब जैसे ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, इंटरसेक्शन पे चार कॉर्नर फॉर्म हो रहे हैं, चारों कॉर्नर को हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन के हिसाब से मार्किंग कर दी रूट्स को, और स्टूडेंट्स को हम लोग वो रूट अलॉट कर देते हैं। जैसे समझो अभी कॉर्नर वन है, तो यहाँ पे से सिर्फ स्ट्रेट आने वाले व्हीकल एक स्टूडेंट गिनेगा, दूसरा स्टूडेंट क्या करेगा यहाँ से आकर लेफ्ट में मुड़ने वाले को गिनेगा, तीसरा क्या करेगा यहाँ से आके स्ट्रेट जाने वाले, और चौथा क्या करेगा यहाँ से आके राइट में मुड़ने वाले। ऐसे फोर फाइव स्टूडेंट्स की हम लोग बैच खड़े करते हैं और काउंट हम लोग स्टूडेंट्स बोलो या पर्सन बोलो या सुपरवाइजर्स बोलो या जो लेबर्स होते हैं वो बोलो, जो भी है आपका मैन्युअली जो डेटा कलेक्ट करते हैं वो हम लोग इस मेथड से करते हैं, विच गिव्स यू एंड डिटेल एलैबोरेशन ऑफ वेज एंड व्हीकल्स, और उसके बाद ये आपकी बनती है समरी शीट। जैसे मैंने बोला था लाइंस प्लॉट करनी है पहले, उसको बोलेंगे एन्यूमरेशन, और उसको लास्ट में काउंट करके आपको टोटल वैल्यू यहाँ पे प्लेस करनी है। ठीक है, सेकेंड मेथड आती है आपकी ऑटोमेटिक काउंटर मेथड। सो इन दिस मेथड देर आर वेरियस डिवाइसेस एज एन इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डर और न्यूमेटिक रिकॉर्डर बीइंग यूज्ड फॉर ट्रैफिक वॉल्यूम काउंट। अब ये मैनुअल कैसा थोड़ा हेक्टिक जाता है, या लिमिटेशंस है टाइम की या ड्यूरेशन की या आपके सीजन की, तो हम लोग वहाँ पे ऑटोमेटिक काउंटर प्लेस कर देते हैं। इन केस ऑफ इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डर बाय क्लोजिंग ऑफ एन इलेक्ट्रिक सर्किट द काउंट इज एक्चुएटेड व्हेन देयर इज अ पैसेज ऑफ व्हीकल। अब ये जो है इसका यहाँ पे वर्किंग दिया हुआ है क्या है, फोटो सेल एंड ऑटोमेटिक रिकॉर्डर आर एक्टिवेटेड बाय इंटरप्टिंग अ लाइट बीम। अब इसमें इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डर में क्या हो जाएगा, जब व्हीकल उसके ऊपर से गुजरेगा तो वहां का वैक्यूम ब्लॉक हो जाएगा और व्हीकल काउंट हो जाएगा। फोटो सेल अगर है तो लाइट की बीम ब्लॉक हो जाएगी या लाइट की बीम दो मिनट के लिए रुक जाएगी, एक आध सेकेंड के लिए रुक जाएगी, तो व्हीकल काउंट हो जाएगा। देन न्यूमेटिक मेथड में क्या है, हेल्प ऑफ द एयर स्विच राइट। जैसे कि हम लोग इमेजेस में देखेंगे, ये हो गया आपका ऑटोमेटिक काउंटर, ये है सी इस तरीके के ये रहेंगे, ये सेंसर्स की तरह मेजर करेंगे, सोलर रेज की वजह से मेजर करेंगे, या फिर जैसे हम लोगों ने बोला था कि वैक्यूम, जो वैक्यूम क्रिएट करेंगे। अब ये वैक्यूम कैसे कहाँ पे रहेगा, इस तरीके से पीजो इलेक्ट्रिक सेंसर है या वैक्यूम बोलो आप इसको, इसके ऊपर से जब जब व्हीकल गुजरेगा इट विल गेट रिकॉर्डेड। ठीक है, बेंडिंग प्लेट है, बेंडिंग प्लेट इसमें क्या रहेगा, अ वेट पैड अटैच्ड टू अ मेटल प्लेट एम्बेडेड इन अ रोड टू मेजर एक्चुअल वेट एंड स्पीड।
इट इज एन एक्सपेंसिव डिवाइस एंड रिक्वायर्स अल्ट्रेशन टू द रोड बेड. ये इस तरीके के आपके बेंडिंग प्लेट्स यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि उसके नीचे सेंसर प्रोवाइड किए रहेंगे जो मेजर करेंगे आपका एक्सल का या व्हीकल का वेट और उसका स्पीड. एंड अगेन इट विल गिव यू द काउंट ऑफ व्हीकल. नेक्स्ट आता है न्यूमैटिक रोड ट्यूब. इस तरीके की न्यूमैटिक रोड ट्यूब रहेगी और उसके वजह से हमें काउंट मिल जाएगा. एंड नेक्स्ट मेथड है आपकी मूविंग कार मेथड. ठीक है, अब इस मेथड में क्या रहेगा, द नंबर ऑफ व्हीकल्स मेट ओवरटेकन एंड टाइम टेकन टू ट्रेवल आर रिकॉर्डेड बाय ऑब्जर्वर मूविंग इन अ कार वंस अगेंस्ट द ट्रैफिक एंड सेकेंड टाइम अलॉन्ग विद ट्रैफिक विद द हेल्प ऑफ मूविंग कार मेथड. एज द नेम इज इंडिकेटिंग मूविंग कार, जैसे एक बंदा कार में बैठेगा, ठीक है, एक जन उसके बाजू में बैठेगा और एक बार वो व्हीकल क्या होगा, मूव अगेंस्ट द ट्रैफिक. एक बार ट्रैफिक फ्लो के उल्टी डायरेक्शन से आएगा धीरे धीरे, एक बार वो ट्रैफिक फ्लो के साथ मूव होगा. ऐसे दोनों टाइम के ऊपर वो ऑब्जर्व करेंगे कितने व्हीकल्स जा रहे हैं. अब ये जो है ये रहेगा आपका एक लमसम डेटा आपको देगा, ये एक्यूरेट डेटा आपको नहीं देगा. ओके, अब इसको कैलकुलेट करने के लिए क्या है फॉर्मूला आपके पास, इट इज कैलकुलेटेड बाय v इक्वल्स टू x प्लस y डिवाइडेड बाय ta प्लस tw, वेयर x इज द नंबर ऑफ व्हीकल्स मेट मूविंग अगेंस्ट द रिक्वायर्ड डायरेक्शन इन ta मिनट. ठीक है, x क्या है, नंबर ऑफ व्हीकल्स है, राइट right? जैसे आप लोग इमेजिन करो रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहे हो, ओके, और आपको जितने जितने व्हीकल्स अपोज करके जाएंगे दैट काउंट इज x, और जितना टाइम आपको लगा, जैसे आपने 1 किलोमीटर क्रॉस करने के लिए 5 मिनट ले लिए, तो 5 मिनट हो गया टी ए एंड द नंबर ऑफ काउंट विल बी एक्स. वाई क्या है, नंबर ऑफ व्हीकल्स ओवरटेकन व्हेन मूविंग अलोंग विद द ट्रैफिक इन द डायरेक्शन ऑफ इन टी डब्ल्यू मिनट. जैसे आप जब व्हीकल चला रहे हो एक डायरेक्शन से और आपको ओवरटेक जितने नंबर ऑफ व्हीकल्स ने किया वो नंबर ऑफ व्हीकल्स ओवरटेकन यू विल बी कॉल्ड एज वाई, और जितना टाइम आपको 1 किलोमीटर क्रॉस करने के लिए लगा दैट विल बी कॉल्ड एज अ टी डब्ल्यू मिनट. एंड वी इज व्हीकल्स पर मिनट इन वन डायरेक्शन. अब ये रहेगा आपका लिमिटेड हो सकता है, इसमें बहुत सारे एरर्स भी आ सकते हैं, इसीलिए ये मेथड हम लोग जनरली यूज नहीं करते. वी गो फॉर द इलेक्ट्रिक मेथड और द सेंसर मेथड और मैनुअल मेथड ऑफ. तो आपकी सबसे पहली मेथड कौन सी थी, ट्रैफिक वॉल्यूम स्टडी की मैनुअल काउंट मेथड, ऑटोमेटिक काउंटर्स और रिकॉर्डर एंड मूविंग कार मेथड. ट्रैफिक वॉल्यूम में हम लोगों ने मैनुअल काउंट मेथड देखी थी. मैनुअल काउंट मेथड में क्या था, वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक विच कंसिस्ट ऑफ व्हीकल्स एंड पेडेस्ट्रियंस काउंट मैनुअली, राइट, और उसका हम लोग डेटा प्रिस्क्राइब शीट में रिकॉर्ड करेंगे. इसका एडवांटेज क्या है, व्हीकल क्लासिफिकेशन आपको एक्यूरेट होगा, टर्निंग मोमेंट डिटेल्स में समझ में आएंगी और एक्यूरेट काउंट मिलेगा. सिर्फ ये मेथड का ड्रॉबैक ये है कि उसे हम लोग 24 आवर्स कंटिन्यूअसली नहीं यूज कर सकते, या सीजन वाइज डे के टाइम वाइज वो वैरी होगा, राइट. नेक्स्ट हम लोगों ने देखी थी फील्ड शीट, क्या शीट रहेगा, क्या फॉर्मेट रहेगा आपका. दिस वॉज द फॉर्मेट विच इज टू बी गेट एंटर, दिस वॉज द फाइनल शीट दैट वॉज प्रिपेयर आफ्टर योर ट्रैफिक वॉल्यूम काउंट, राइट. आप लोग इंटरसेक्शन चूज करोगे, उस इंटरसेक्शन को आप कैटेगराइज करोगे अकॉर्डिंग टू डिफरेंट कॉर्नर्स एंड ways or the directions of vehicles. Each direction में हम लोग vehicle को count करेंगे. अब ऐसा नहीं कि समझो first ये जो है आपका ये one way जो दिख रहा है एक direction, उसमें सिर्फ cycles ही जाएंगे तो cycles ही count नहीं करनी है. हर एक direction में हर तरीके का vehicle, जैसे one में क्या आएगा आपका, कितने bus गए, कितने trucks गए, कितने two wheeler, four wheelers etc. तो सारे vehicles in each direction हम लोग count करेंगे. उसकी समरी शीट नो डाउट यही फॉर्मेट होना चाहिए ऐसा जरूरी नहीं, पर ये आपका कॉमन आएगा एंड दिस सिस्टम एन्यूमरेशन एंड टोटल सिस्टम विल बी कॉमन. यहाँ पे आपका टर्न लेफ्ट वगैरह ये कॉर्नर वाइज आपका वैरी होते जाएगा, अगेन उसकी आपकी एक समरी शीट अलग से बनेगी, ठीक है. फिर देखा था हम लोगों ने ऑटोमेटिक काउंटर मेथड, जिसमें ऑटोमेटिकली हम लोग काउंट करेंगे डेटा विद प्रोविजन ऑफ डिफरेंट इक्विपमेंट, जो कि आप सिग्नलिंग सिस्टम्स के ऊपर प्लेस कर सकते हो, सेंसर्स लगा सकते हो, सोलर सिस्टम्स के जरिए आप उसको रिकॉग्नाइज कर सकते हो, पीजो इलेक्ट्रिक सेंसर्स लगा सकते हो, या फिर आता है आपका बेंडिंग प्लेट, इस तरीके की प्लेट प्रोवाइड कर सकते हो, या न्यूमैटिक रोड ट्यूब
प्रोवाइड करके आप लोग डेटा एक्वायर कर सकते हो। दिस वॉज योर ऑटोमेटिक मेथड। नेक्स्ट आती है आपकी मूविंग कार मेथड, जिसमें क्या करना है, एक बार आपको फ्लो के अलोंग जाना है, एक बार फ्लो के अपोजिट डायरेक्शन में जाना है और व्हीकल को काउंट करके फॉर्मूले के जरिए उसको आपको व्हीकल काउंट ऑब्टेन करना है। सो दिस मेथड वॉज अ लमसम मेथड दैट विल गिव यू अ लमसम काउंट ऑफ ट्रैफिक वॉल्यूम, नॉट वॉज अ डिटेल लाइक कौन से वे में कितने व्हीकल गए, ये डिटेल्ड एलाबोरेशन आपको इस मेथड से नहीं मिलेगा। दैट्स व्हाई नाउअडेज ओनली ऑटोमेटिक एंड मैनुअल मेथड इज बीइंग यूटिलाइज्ड टू कलेक्ट द ट्रैफिक स्टडी डेटा। ठीक है, यहाँ तक रिवाइज कीजिए, कोई क्वेरीज रहेगी यू कैन आस्क फॉर दैट। वी विल स्टॉप हियर फॉर टुडे सेशन। थैंक यू।